पढ़ रहे थे ऑक्यूप्रेशर। तो ऑक्यूप्रेशर में 12 मेरिडियंस के बारे में हम लोगों ने डिटेल में जाना। अब हम लोग एक एक मेरिडियंस और पॉइंट्स के बारे में जानेंगे, उसके मेजर पॉइंट्स के बारे में। उसके बाद मैं मेरिडियंस अपने शरीर में दिखाऊंगा और प्रत्येक पॉइंट को अपने शरीर में लोकेट करके बताऊंगा कि किस मेरिडियन का कहां कहां पॉइंट है। तो आप लोगों को पहले ही मैं बता चुका हूं, लार्ज इंटेस्टाइन यांग ऑर्गन है और लंग्स इन ऑर्गन है और दोनों जोड़े में काम करते हैं। तो लंग्स मेरिडियन होता कहां से कहां तक है आप देख सकते हैं। ये पूरा जो है अंगूठे के किनारे से ऐसे आ रहा है लंग्स मेरिडियन। शरीर में एक एक पॉइंट लोकेट करके बताऊंगा। अब देखिए, यह एक इन मेरिडियन है। इसमें सबसे ज्यादा ऊर्जा 3 से 5 के बीच में रहता है सुबह में। इमोशन सैडनेस और ग्रीफ है और इसका एलिमेंट मेटल है। ये बेसिक जानकारी आपको मैं पहले भी दे चुका था। इसके कौन कौन से पॉइंट ज्यादा यूज होते हैं, आइए पॉइंट्स के बारे में जानते हैं। LU1 किसी भी तरह का फेफड़े की समस्या को ठीक करता है। किसी भी तरह का फेफड़े में अगर समस्या है तो LU1 को जब प्रेस किया जाता है तो वैसे समस्याओं को ये ठीक करता है। LU5 खांसी समाप्त करने का सबसे अच्छा पॉइंट है। अगर आप खांसी से परेशान हो या आपके घर का कोई मेंबर खांसी से परेशान हो तो LU5 पे अगर ट्रीटमेंट दिया जाए तो यह खांसी को समाप्त करने का सबसे अच्छा पॉइंट है। LU6 लंग्स मेरिडियन का एक पॉइंट है। यह खांसी में जब खून आता है तो उसको ठीक करता है। जब खांसी के साथ बलगम के साथ खून आए तो LU6 पे ट्रीटमेंट करना चाहिए और हम पाएंगे कि ठीक हो गया। क्यों? क्योंकि यह हीट को क्लियर करता है। LU7 कॉमन कोल्ड या सर्दी को ठीक करने का सबसे बेहतर पॉइंट है। जो कॉमन कोल्ड होते हैं, मान लीजिए सर्दी जुकाम हो गया, तो ये कॉमन कोल्ड या सर्दी को ठीक करने का सबसे बेहतर पॉइंट है। और यह इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट करता है। इम्यून सिस्टम क्या है? रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। LU10 अगर आप गले के खराश से परेशान हो तो LU10 पे ट्रीटमेंट देने से गले का खराश ठीक हो जाता है। LU11 यह भी एक महत्वपूर्ण पॉइंट है। अगर बुखार से आप परेशान हैं तो बुखार कम करने का सबसे बेहतर पॉइंट ऑक्यूप्रेशर में जो 372 पॉइंट्स हैं उसमें सबसे बेहतर पॉइंट LU11 है बुखार को कम करने के लिए। आइए दोस्तों एक बार संक्षेप में दोहरा लेते हैं। लंग्स मेरिडियन, इसका यांग ऑर्गन लार्ज इंटेस्टाइन है। यह एक इन ऑर्गन है। इसका मेरिडियन आप देख सकते हैं यहां से यहां तक ऐसे है। इसके मुख्य इन मेरिडियन है। सबसे ज्यादा ऊर्जा 3 से 5 रहता है। इमोशन सैडनेस और ग्रीफ है। एलिमेंट मेंटल है। इसके कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है। अगर फेफड़े में किसी तरह की समस्या हो तो हम LU1 पे ट्रीटमेंट देंगे और हमें फायदा मिलेगा। जब खांसी समाप्त करना हो तो खांसी समाप्त करने का सबसे बेहतर पॉइंट LU5 है। खून में खांसी के साथ खून आ रहा हो तो LU6 पे ट्रीटमेंट देने से ठीक हो जाता है। LU7 कॉमन कोल्ड और सर्दी को ठीक करने का सबसे बेहतर पॉइंट है और इसके अलावे यह इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है। LU10 गले के खराश के लिए यह रामबाण का काम करता है। LU11 बुखार को कम करने का सबसे बेहतर पॉइंट है। मुझे लगता है यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आगे के नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे। इसमें एक चीज मैं और बता दूं, मेरिडियंस के बारे में हम लोग जान लिए, इसके मेजर पॉइंट्स के बारे में जान लिए। अब हम लोग एक एक पॉइंट को डिटेल में भी मैं बताऊंगा। तो पहले 12 मेरिडियन को एक बार संक्षेप में हम लोग जान लें।